अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम बैक टू अनदर रोस्टिंग वीडियो। तो गाइस यार हम आ चुके हैं रोस्टिंग वीडियो पर। और आज जिस वीडियो पे रोस्ट वीडियो बनाया जा रहा है वो आपको पता है, मैंने तेजाज फाइटर जेट की एक रोस्ट एक्सपोज वीडियो पे मैंने बताया था कि मैं इस वीडियो आखिरी क्लिप में बोला था कि मैं कहते हैं किसी को रोस्ट करने जा रहा हूँ। वो भी आपके लिए सरप्राइज रहेगा और वो इंडियन भी है। पहली बात तो ये है कि यहाँ मुझे आया है एक कमेंट, इंडियन कमेंट, वो पहले आपको पढ़ाता हूँ इस तेजाज से रोस्ट वीडियो पे। अब भाई ये है वीडियो का उसका भाई कह रहा है और फ्यूल लीक नहीं होया था, फिर कुछ भी सुन के बोल दो विदाउट एनी इंफॉर्मेशन। भाईजान मैं भी इंफॉर्मेशन के साथ ही भाई मैं वीडियो बनाता हूँ भाई। अगर ये वीडियो अगर आप देख रहे हो, यही वीडियो और आपके ही पड़ोसन वीडियो देख रहे हो, तो भाई इस पे भी आप कह रहे हो काइंडली इंफॉर्मेशन। भाई मैं इंफॉर्मेशन लेके बनाता हूँ और मैंने उसको अच्छा खासा जवाब दिया है। देखो भाई आप देख रहे होगे, मैंने उसका जवाब दिया, रिप्लाई दिया, वो आप खुद पढ़ लो भाई। इनका ये हाल है, ठीक है जी। और कह रहे हैं विदाउट इन्फॉर्मेशन। भाई झूठ है यार, ये झूठ बोल रहे हैं यार, दुनिया झूठ बोल रही है कि इनका तेजाज टोए ते फाइटर जेट क्रैश होया है। या फिर एआई वीडियो, जैसे एआई का दौर आ रहा है, ये तो कोई असली वीडियो एआई जैसा समझ रहा है, वो रियल नहीं समझता। तो ये समझ रहे हैं कि एआई वीडियो है। भाई यार ये भाई आपके भाई हो गई इंसल्ट। ऐसे नहीं फिर बनता अब्दुल्ला यूट्यूबर। मेरा नाम भी अब्दुल्ला है, ठीक है जी। आज भाई वेलकम बैक हो गया। अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दो भाई। थोड़ा लेट हो गया भाई, मेरे वीडियो कहते हैं आज लेट आ गई। वैसे 2 बजे बनाता हूँ लेकिन अभी तो 3:12 है। कोई बात नहीं, मैं आगे से ध्यान रखूँगा। ठीक है, अब चलते हैं यूट्यूब पर। एक बंदे को रोस्ट करना है और उसका एक ही पार्ट है। बाद में पता चले कि भाई इस वीडियो पे भी कोई किसी ने मुझे कहते हैं कमेंट किया है कि विदाउट इन्फॉर्मेशन। तो भाई मैं कहता हूँ भाई इन्फॉर्मेशन भाई आप अपने बूथा ही बंद कर लें, बाद में देखो भाई इस जगह पे आ गया हूँ। और इधर सारी इंडियन यूट्यूबर है भाई। यार मैंने इंडियन यूट्यूबर को कैसे सब्सक्राइब किया हुआ है, करता हूँ यार अनसब्सक्राइब, बाद में रोस्ट वीडियो। भाई जान ने इतने ज़्यादा अपने सब्सक्राइबर कमाए कि उनका असली चैनल तो मुझे घंटे बाद मिला है। और भाई करते हैं अनसब्सक्राइब। भाईजान अभी इनके ऊपर भाई रोस्ट वीडियो बनाते हैं भाई। किस पे बना रहा हूँ भाई यार, थंबनेल बनानी नहीं आती भाईजान को भाई। कैमरा के मुंह के सामने भाई वीडियो बना रहे हैं और करिए आ रहे हैं बिल्कुल अपने। हेलो गाइस, आप देख रहे हैं निको ब्लॉग्स है। भाई लोग समझते हैं कि मैं भाई माँ के पास कहते बोलता हूँ, असली पता चला है मैं तो नहीं, ये करता है भाई। ऊपर से देखो भाई इसकी शक्ल, अच्छू वर्सेस अच्छे हॉट एंड चिली चैलेंज। ये देखो भाई शक्ल। अब ये देखो भाई, बंदे को थंबनेल बनानी नहीं आती भाईजान। भाई मुंह के पास कौन थंबनेल बनाता है। ये देखो भाई कितनी लंबी की जंप कर दी मैंने। भाई फ़ैन हो गया हूँ भाई मैं भी आपका। ऊपर से देखो भाई ये जो थंबनेल आ रही हैं भाई मुंह के पास पास आ रही हैं। इसको तो मैं रोस्ट वीडियो बना रहा हूँ उसके ऊपर, ऐसी बात पे रोस्ट वीडियो नहीं बना रहा। अब इस पर भी कह दो भाई काइंडली इन्फॉर्मेशन। भाई इन्फॉर्मेशन लेके ही तो मैं नहीं बना रहा हूँ ना। ये देखो भाई आपके सामने इनके बांदर मियाँ इनका अपना भाई है भाई। यार सही है इनकी जहालत है। देखो भाई थंबनेल वेल पे कार। देखो भाई वॉल पे कार। थंबनेल सही बनानी है नहीं, पता नहीं किस तरह व्यूज़ आ गए, मेरे तक खरीदे होंगे। ये देखो भाई ये कौन आ गया है हमारे पास। आपके ही जाने वाला, आपकी पड़ोसन है, आप इसको ही तो मानते हो। अब चेक करो भाई थंबनेल जैसे जैसे मैं परिचय परिचय कर रहा हूँ, स्क्रॉल कर जा रहा हूँ, वैसे वैसे थंबनेल ना कहते हैं रोस्ट वीडियो की काम हो रही आ रही है। देखो भाई शक्ल, इलेक्ट्रिक सुपर पावर आ गई इसमें। अरे भाई इन लोग और कंटेंट से अगर कोई मिले ना, तो अगर कंटेंट्स मिलते हैं ना, अगर मिल जाए ना दिमाग में आइडियाज़ आते हैं तो वही सक्सेसफुल हो जाते हैं और ये वीडियो बना लेते हैं। ये देखो भाई भूत आ गया इसके अंदर। और थंबनेल देखो भाई, मुझे भाई ज़रा सा भी कहते हैं ना यकीन नहीं आ रहा भाई, कंटेंट ढूंढने के लिए इतना इतना भी कुछ कर सकता है इंसान। ये देखो भाई चोर मिल गया फाइनली। अपने ही दोस्त है भाई, ताकि कंटेंट में थोड़ा व्यूज़ तो आए भाई। पूरे वीडियोस में छापा है कि भाई 3 मिलियन से ऊपर नहीं आई, ये वीडियो बनाई है 3 साढ़े 3 मिलियन व्यूज़ आए हैं।
इसका कुछ 2 डॉगी लड़ पड़े हैं, उसका भी कंटेंट बना दिया भाई। क्या यार रोस्ट वीडियो। अब शेर जैसी नकल उतारा, लेकिन शेर जैसी शक्ल लग ही नहीं रही। जैसे वो गली में हमारा डॉगी नहीं होती, उसका शक्ल मिल रही है। ये देखो ये क्या कर दिया चाचे ने। भाई कुछ नहीं किया, आपका नाम ही बदनाम किया, और क्या करना। यार क्या मैं करूँ भाई। मैं फिर रोस्ट वीडियो भी बनाता हूँ, एक्सपोज वीडियो बनाता हूँ, गेमिंग वीडियो बनाता हूँ, व्लॉग भी बनाता हूँ। अब ऐनक टूट गई, VIP ऐनक टूट गई, उसका कंटेंट डूब लिया भैया। अब ये देखो भाई, इसका एक दोस्त है, पता नहीं क्या है, उसकी बूथे में पानी आ गया। इसकी ये छोटी सी आइसक्रीम, ये मैंने खा लिया इसकी आइसक्रीम। ये देखो भाई कैसी शक्ल है भाई। चलो भाई, मुझे शक्ल पे जाना नहीं, मुझे कोई मसला नहीं भाई। मैं इसकी थंबनेल पे ही रोस्ट वीडियो बना रहा हूँ, इसकी बात अभी नहीं बना रहा। तो अगर आपको आज की रोस्ट वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दो। और मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है, वो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ इस वीडियो में, जाकर फॉलो करें। और यूट्यूब वाले मेरे अपना जो इंस्टाग्राम वाले हैं वो इधर आके यूट्यूब पे सब्सक्राइब करें। अच्छा लगा तो अल्लाह हाफिज़, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। भाई एक बात और, वीडियो तो एंड होगी लेकिन मैं एक बात और कहना चाहता हूँ भाई, इस पर भी कह देना काइंडली रोस्ट काइंडली इन्फॉर्मेशन वीडियो। अब शायद मैंने आज स्टोरी डाली थी मिस्टर वीडियोज़ 96 अपने अकाउंट में, जाकर स्टोरी देखें। और अल्लाह हाफिज़।